Hey everyone, this is Manoj and today I'm going to read our 5th science chapter 3rd. So let's get started. The chapter name is Bones and Muscles. Bones and Muscles means haddiya and maspesha. So let me tell you about a small information. So इस chapter में हम क्या बात करेंगे? Anatomy को पढ़ेंगे. Anatomy क्या होती है? Actually anatomy वो science होती है जिसमें हम human body या animal body के internal structure की study करते हैं और ये देखते हैं कि वो वर्क कैसे करती है. सो लेट्स सी द कॉम्बिनेशन ऑफ बोन्स एंड मसल्स मेक्स ह्यूमन बॉडी टू वर्क इनक्रेडिबली. अब जो ह्यूमन बॉडी होती है वो दो चीजों से मिलकर बनी होती है, फर्स्ट बोन्स एंड सेकेंड इज मसल्स. सो ये दोनों मिलकर ह्यूमन बॉडी को इनक्रेडिबल बॉडी बनाते हैं. इनक्रेडिबल मीन्स कि जिसकी हेल्प से हम कोई भी वर्क इजिली कर सकते हैं. सो अब इन दोनों के भी क्या होते हैं, अलग अलग फंक्शंस होते हैं. सी बोन्स फ्रॉम द बॉडीज हार्ड स्ट्रॉन्ग स्केलेटन फ्रेमवर्क. अब जो बोन्स होती है वो क्या प्रोवाइड करती है, फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है पूरी बॉडी को. वाइल मसल्स कैरी आउट डिफरेंट एक्टिविटी, जबकि जो मसल्स होती है वो क्या करती है, जो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज होती है वो करने में हेल्प करती है. सो लेट्स टॉक अबाउट स्केलेटन. The framework of bones that gives shape and support to the body, it's called skeleton. अब skeleton क्या होता है, ये वो part होता है या ये वो bones होती है जो framework provide करता है. Framework means ढांचा provide करता है एक body को और साथ ही साथ क्या देता है, shape भी देता है and support करता है body को. It protects the delicate internal organs. इसका work क्या होता है, जो human body के अंदर delicate organs होते हैं like heart हो गया, lungs हो गए, ये उन सबको क्या करता है, protect करके रखता है. Bones are the hard structure made of living cell and minerals. अब जो bones होती है वो क्या होती है, बहुत ज्यादा hard होती है. Even human body की जो bones होती है वो stainless steel से भी ज्यादा hard होती है. So ये एक तो living cell से मिलकर बनी होती है, साथ ही साथ minerals से मिलकर बनी होती है. There are 206 bones of different shape and size in an adult human skeleton. एक जो adult human होता है, adult human means एक ऐसा human जो completely grow हो चुका है. So उसके अंदर total 206 bones होंगी और वो भी क्या होंगे, different different shape and size की होंगी. Bones have their blood supply and nerves. अब जो bones होती है उनके पास क्या होती है, खुद की blood supply और साथ ही साथ क्या होती है, nerves होती है. Nerves जो उस blood supply को regulate करती है, means एक part से दूसरे part तक transfer करती है. That is how they grow as we get older. So यही reason है, जैसे जैसे हम बूढ़े होते जाते हैं तो हमारी जो bones है वो भी क्या है, old होती जाती है और grow होती जाती है because of blood supply. Many bones in our body are hollow. So ज्यादातर जो bones होती है human body के अंदर वो क्या होती है, hollow होती है. Hollow means अंदर से खाली होती है. Long bones of the body contain a jelly-like minerals known as bone marrow. अब जो long bones होती है like जो हमारी legs की bone हो गई या हमारे forearms की bones हो गई, ये क्या होती है, अंदर से hollow होती है और इनके अंदर क्या होता है, jelly-like substance होता है जिसे हम कहते हैं bone marrow. Bone marrow is the body's factory for producing red blood cells and is used for storing fat. अब यही bone marrow होता है जो responsible होता है red blood cells को produce करने में. Red blood cells means RBC. और साथ ही क्या करता है, food को store भी करता है. Means fat की form में. The main bones that comprise the skeleton are the skull, rib cage, backbone and two pairs of limbs. अब जो main bones होती है वो क्या क्या contain करती है skeleton की, first तो होता है skull, skull means जिसे हम कहते हैं खोपड़ी, second होता है rib cage और third होता है backbone and last होती है two pairs of limbs. So इन सभी के बारे में हम क्या करेंगे, इस chapter में discuss करेंगे कि skull क्या होता है, rib cage क्या होता है, backbone क्या होती है और limbs क्या होते हैं. So there is a short diagram of this human skeleton and bone marrow and red blood cells. So this is all a human skeletons and this substance as you can see in a red color, this is known as a bone marrow. And this is the shape of a red blood cells. If you will see in under the microscope, अगर आप अपने blood को microscope के अंदर देखोगे, so जो blood की जो shape होगी वो कुछ इस type की होगी, RBC की. So let's go to the next page.
Now let us know about these different part of skeleton in detail. So अब बात करेंगे skeleton के अंदर जो different different parts होते हैं उनके बारे में. So first है हमारा skull. Skull क्या होता है? It is the hardest part of the body that protects the brain. अब skull क्या होता है? पूरी body का सबसे hard part होता है. ये क्या करके रखता है? ये brain को protect करता है. ये जो आप diagram देख रहे हो, जो upper portion है, इसे हम कहते हैं skull. इसे हम हिंदी में खोपड़ी भी कहते हैं. So, इसी के अंदर क्या होता है? ब्रेन होता है जो इसे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है स्कल. द बोन्स इन द स्कल आर फिक्स्ड. अब जो स्कल की जो बोन्स होती है वो क्या होती है? कंप्लीटली फिक्स होती है एक्सेप्ट द लोअर जा. इस लोअर जा के अलावा मीन निचला जो जबड़ा होता है इसको छोड़ के बाकी सारी जो बोन्स होती है स्कल की वो क्या होती है? फिक्स्ड होती है. The movable lower jaw enable us to talk and eat. अब यही जो lower jaw आप देख रहे हो निचला जबड़ा यही help करता है खाना खाने में और साथ ही साथ बोलने में. The upper and lower jaw contain teeth that help us cutting and chewing the food. अब जो upper jaw हो गया like see here upper जबड़ा and lower जबड़ा. So ये क्या करते हैं? ये teeth को contain करते हैं जिनकी help से हम खाने को काट सकते हैं छोटे छोटे टुकड़ों में और चबा सकते हैं. So this is all about skull. Next है हमारा rib cage. Rib cage means ये जो diagram आप देख रहे हो इसे हम कहते हैं rib cage. So rib cage क्यों कहा है? क्योंकि जो single single bones आप देख रहे हो इन्हें नाम दिया गया ribs का और ये जो structure है ये cage के basis पर है, cage like structure है, तो इसलिए इसे कहा जाता है rib cage. So let's start. The rib cage consists of 12 pairs of rib. अब जो rib cage होता है क्या करता है? 12 pairs का होता है ribs का. Means ribs के 12 pairs से मिलकर बना होता है. That curved around from the back of our body toward the front. अब ये क्या होता है? हमारे front से होके backbone के साथ connected होता है. Backbone के और curved shape में मुड़ा होता है. So as you can see in this picture, the rib cage protects the lungs and heart. So rib cage का क्या काम होता है? ये protection provide करता है heart को and lungs को. All the rib bones are connected to the upper part of the backbone. अब जितने भी ये जो rib है यार ये क्या होते हैं? ये कर्व्ड शेप में कनेक्टेड हो रहे होते हैं हमारी बैकबोन के साथ. इन फ्रंट रिब्स आर कनेक्टेड टू द ब्रेस्ट बोन कॉल्ड द स्टर्नम. अब पीछे से तो ये बैकबोन के साथ कनेक्टेड हो रहे होते हैं बट आगे से फ्रंट की साइड से ये ब्रेस्ट बोन के साथ कनेक्टेड होते हैं. ये जो बोन आप देख रहे हो दिस इज कॉल्ड द स्टर्नम और ब्रेस्ट बोन. द लोअर टू पेयर्स आर नॉट कनेक्टेड टू द ब्रेस्ट बोन and are thus called the floating ribs. अब इस rib cage के जो lower के two ribs होते हैं वो क्या होते हैं? ये जो front है, जो front part है या यूं कहूँ कि breast bone है उसके साथ connected नहीं होते तो उस part को हम कहते हैं floating ribs. So this was all about the rib cage. So ये जो most important part होता है हमारे किसका? chest का या breast का. So next आता है हमारा backbone. The backbone support the body and gives protection to the spinal cord. अब backbone जो होती है वो क्या करती है? एक तो support provide करती है पूरी body को और साथ ही साथ जो spinal cord होती है उसको भी protect करके रखती है. So ये जो diagram आप देख रहे हो this is a diagram of a backbone. अब जो spinal cord होती है वो क्या होती है? इसके inside में होती है जिससे ये क्या होती है? Protect हो रही होती है इस bone की help से. The backbone is also called the vertebral column. अब जो backbone है इसे हम vertebral column भी कहते हैं. क्यों कहते हैं? Let's see. It is made of 33 small and hollow bones called the vertebrae. So इसे हम vertebral column इसलिए कहते हैं क्योंकि ये क्या होता है? 33 छोटे छोटे hollow vertebrae से मिलकर बनी होती है. So इसलिए इसे हम vertebral column भी कहते हैं. These bones are arranged over each other and form a tube-like structure. अब ये जो 33 hollow bones है ये कुछ इस तरीके से arranged होती है कि जो structure बनाती है वो tube-like structure होता है. Tube-like structure means इसे कैसे भी हम turn कर सकते हैं. So it protects the delicate spinal cord and help us to bend and turn. So यही होती है जो क्या करती है? प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है हमारी स्पाइनल कॉर्ड को और साथ ही साथ क्या है? बेंड होने में या टर्न करने में ह्यूमन बॉडी को हेल्प करती है. दिस वाज अबाउट द बैकबोन. नेक्स्ट आता है हमारा लिम्ब्स. अब जो ह्यूमन बॉडी होती है उसमें क्या होता है? दो पेयर्स होते हैं लिम्ब्स के. लेट्स सी. द टू पेयर्स ऑफ लिम्ब्स हैव द फोर लिम्ब्स एंड द हिंड लिम्ब्स.
अब जो दो पेयर्स होते हैं उसमें एक तो होता है फोर लिम्स जो कि आर्म्स को रिप्रेजेंट करता है और एक होता है हिंड लिम्स जो कि लेग्स को रिप्रेजेंट करता है. द आर्म्स आर कनेक्टेड टू द बैकबोन विद द हेल्प ऑफ शोल्डर ग्रिडल. सो जो आर्म्स होती है वो बैकबोन की हेल्प से शोल्डर ग्रिडल के थ्रू कनेक्टेड होती है. सो ये जो पार्ट आप डायग्राम में देख रहे हो दिस इज कॉल्ड द शोल्डर ग्रिडल और ये बैकबोन की हेल्प से ही कनेक्टेड है. द थाई बोन्स और फीमर इज द लॉन्गेस्ट बोन इन आर बॉडी. अब जो थाई बोन होती है ह्यूमन बॉडी की या जिसे हम फीमर भी कहते हैं ये क्या होती है सबसे लॉन्गेस्ट बोन होती है सबसे लंबी बोन होती है पूरी ह्यूमन बॉडी की. इट बियर्स द वेट ऑफ द बॉडी. अब जो पूरी बॉडी का जो वेट होता है यही बोन्स क्या करती है बियर करती है इसी की हेल्प से पूरी बॉडी क्या है स्टेबल रह पाती है. एज यू कैन सी इन दिस डायग्राम अ फीमर बोन. सो ये जितने भी पार्ट अभी तक हमने पढ़े बोन हो गया स्कल हो गया रिबकेज हो गया. सो ये क्या करते हैं ये आपस में मिलके एक स्केलेटन को प्रोड्यूस करते हैं जो कि क्या होता है ह्यूमन बॉडी की मेन कंस्ट्रक्शन होती है. सो नेक्स्ट आता है हमारा फंक्शन ऑफ स्केलेटन. लेट्स सी द स्केलेटन प्रोवाइड शेप एंड सपोर्ट टू अवर बॉडी. अब जो स्केलेटन ही है जो हमें क्या करता है शेप प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ ह्यूमन बॉडी को सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है. विदाउट द स्केलेटन और आर बॉडी सिस्टम वुड नॉट बी एबल टू स्टैंड. अब बिना स्केलेटन के क्या होगा जो हमारी बॉडी है वो क्या होगी स्टैंड नहीं हो पाएगी हमारी बॉडी का जो सिस्टम है क्या प्रॉपर वर्क नहीं कर पाएगा या फिर हम चल नहीं पाएंगे. इट प्रोवाइड्स प्रोटेक्शन टू आवर सॉफ्ट एंड डेलिकेट ऑर्गन्स. फॉर एग्जाम्पल स्कल प्रोटेक्ट्स द ब्रेन रिबकेज प्रोटेक्ट द हार्ट एंड लंग्स एंड बैकबोन प्रोटेक्ट्स द स्पाइनल कॉर्ड. अब यही स्केलेटन है जो क्या करता है हमारे बॉडी के जो सॉफ्ट ऑर्गन्स हैं इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है. लाइक जो स्कल हो गया वो हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करता है रिबकेज हो गया वो हमारे हार्ट और लंग्स को प्रोटेक्ट करता है एंड बैकबोन हो गई वो हमारी स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करती है. बोन्स अलोंग विद मसल्स अलाउ द मूवमेंट ऑफ डिफरेंट बॉडी पार्ट्स. अब बोन्स के अलावा मसल होती है ये क्या करती है जो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स होते हैं उनको मूवमेंट प्रोवाइड कराती है. विदाउट मसल क्या है बॉडी के पार्ट मूव नहीं कर पाएंगे. बोन्स कंटेन्स बोन मैरो वेयर आर ब्लड सेल्स आर प्रिपेयर. अब जो बोन्स होती है वो क्या कंटेन करती है बोन मैरो को कंटेन करती है जो कि जलीला एक सब्सटेंस होता है जो क्या करता है ब्लड सेल्स को प्रिपेयर करता है रेड ब्लड सेल्स को. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द स्केलेटन कि स्केलेटन क्या होता है और किन किन पार्ट से मिलकर बना होता है. सो आई होप यू लाइक इट. सो थैंक यू.